वेलकम दोस्तों, जाहुल बाइक केयर में आपका स्वागत है एक और न्यू वीडियो के साथ। तो गाइस हमारे पास आई है बजाज कंपनी का फ्रीडम 125 सीसी। इसमें प्रॉब्लम बताएंगे भाई, प्रॉब्लम क्या है। वेलकम दोस्तों, मैं राहुल, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं जाहुल बाइक केयर। तो गाइस हमारे पास आई है बजाज कंपनी का फ्रीडम 125 सीसी। भैया इसमें प्रॉब्लम क्या है, बाइक पिकअप नहीं ले रही बिल्कुल भी। और भैया का कहना ये है भाई इसमें से इंजन में से साउंड आ रहा है बहुत ज़्यादा। तो चलिए बिना देरी करे वीडियो करते हैं स्टार्ट। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, फेसबुक पेज देख रहे हैं फॉलो करें। तो बाइक में प्रॉब्लम दिखाते हैं, प्रॉब्लम क्या है, साउंड कितना आ रहा है इसमें देखिए। जूम मत करो, एक साउंड आ रहा है खट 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 खट, यानी कि जैसे जनरेटर चल रहा हो। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, भैया ने कहीं बाइक दिखाई थी, उन्होंने बोल दिया भाई इसका इंजन का काम है। लेकिन आप अगर आपकी बाइक में से भी ऐसा साउंड आता है ना, तो भाई वो टाइमिंग चेन का साउंड होता है। इसकी हम टाइमिंग चेन डालेंगे और टाइमिंग चेन को किस तरह से डालें ये भी हम आपको पूरी वीडियो में बताएंगे। तो चलिए बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसकी क्लच प्लेट भी डालते हैं। आपको इंजन नहीं खुलवाना भाई, सबसे पहले जब भी इंजन में से साउंड आता है ना तो टाइमिंग चेन को चेंज कराएं। सबसे ज़्यादा टाइमिंग चेन खराब होती है बजाज फ्रीडम सीएनजी बाइक की, टाइमिंग चेन और क्लच प्लेट। अगर आप भी क्लच प्लेट से परेशान हो तो भाई हमसे एक बार कांटेक्ट जरूर करें। तो भैया से जानने की कोशिश करेंगे जो ओनर है बाइक के, वो कहाँ से आए हैं। हेलो भैया, कैसे हो? बढ़िया हो भैया। कहाँ से आए हो आप? मैं वैसे रहने वाला फरुखाबाद का हूँ। मैं आया हूँ नोएडा सेक्टर 52 से। सेक्टर 52 से। क्या दिक्कत आ रही है आपकी बाइक में? बाइक में क्लच प्लेट बहुत जल्दी ख़राब हो रहा है। उसकी टाइमिंग चेंज जो है ना बहुत एक जनरेटर की तरह आवाज़ कर रही है। ये सबसे बड़ी इस बाइक की प्रॉब्लम है। आप कह रहे थे सर्विस सेंटर गया था? सर्विस सेंटर पे बोल रहे हैं कि 2-4 दिन के लिए बाइक छोड़नी पड़ेगी। अच्छा। हाँ, मैं बाइक में पीछे काम कराना नहीं चाहता हूँ, जी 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 इसलिए मैं आपके पास आया हूँ। जी। तो भैया कहना ये है, सर्विस सेंटर वाले बोल रहे हैं भाई 1 हफ्ते के लिए बाइक छोड़नी पड़ेगी। लेकिन भैया 1 हफ्ते अगर हम बाइक छोड़ देंगे 6-7 दिन, तो भैया काम कैसे करेंगे? तो भाई अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम है, सर्विस सेंटर वाले बोल रहे हैं भाई सामान नहीं है, 1 हफ्ते छोड़नी पड़ेगी, 10 दिन छोड़नी पड़ेगी, तो गाइस आप हमारे पास आ सकते हो, हमारे पास विजिट कर सकते हो। इसका इंजन का काम हो, वायरिंग से रिलेटिव कोई भी काम हो, सीएनजी बाइक का, क्लच का, टाइमिंग का, आप बेधड़क होकर हमारे पास आ सकते हो। और इसकी आपको और भी वीडियो मिल जाएंगी क्लच प्लेट से रिलेटिव, इंजन से रिलेटिव। तो फटाफट इसकी टाइमिंग खोलते हैं, टाइमिंग चेंज कराते हैं। टाइमिंग चेंज करने का सही तरीका बताते हैं, टाइमिंग चेन ख़राब क्यों होती है ये भी हम आपको वीडियो बताएंगे, वीडियो को बिना स्किप कर देंगे। भाई ये देखिए, ये UP 76 AV 9425 है। तो इसका हम टाइमिंग खोलने जा रहे हैं भाई। अब टाइमिंग खोलने के लिए हमें गाइस मैग्नेट कवर खोलना होगा। और इसका ये जो टॉप कवर है ना, ये टॉप कवर के चारों बोल्ट हैं, ये खोलने हैं। और फटाफट इसकी टाइमिंग चेन दिखाते हैं कितनी लूज हो जाती है, जो आवाज़ आती है इंजन में से टक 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 का जो साउंड आता है ना, टाइमिंग चेन दिखाते हैं इतनी लूज हो जाती है बहुत ज़्यादा। तो गाइस फाइनली हमने इसका जो है टॉप कवर खोल लिया है। भाई ये देखिए, ये इसकी टाइमिंग चेन है, आप देख सकते हो इसका अंदर एडजस्टर है। जैसे जैसे टाइमिंग चेन ढीली होती जाएगी हमारा एडजस्टर पूरा बाहर आता जाएगा। और जब एडजस्टर हमारा एंड हो जाता है तो टाइमिंग चेन फिर आवाज़ करने लग जाती है। ये देखो कितनी ढीली टाइमिंग चेन हो गई, लूज़ हो गई है बहुत ज़्यादा ही। आप यहाँ से भी देख सकते हो, ये देख रहे हो। तो इंजन में से जो साउंड आता है वो टाइमिंग चेन का साउंड आता है। टाइमिंग चेन के चक्कर में आप इंजन नहीं खुलवा देना, क्योंकि कुछ मिस्त्री को सीएनजी बाइक की नॉलेज नहीं है, वो इंजन खोल बैठते हैं और नाश हो जाता है। फिर एंड में सर कस्टमर इधर उधर भगता है। ये देख लो कितनी ज़्यादा ढीली हो गई है, बहुत ज़्यादा। तो इसके हम टाइमिंग चेन नहीं डालेंगे, ठीक है। ये हमने मैग्नेट कवर खोल लिया है इसका, ये देख सकते हो, ये कंडीशन है इसकी मैग्नेट की। और इसमें जो मैग्नेट कूलर है गाइस, आप पल्सर का यूज़ कर सकते हो, पल्सर वाला लग जाता है कि आप बाइक को खोलने से कहीं घबराओ। तो मैं आपको बता देता हूँ। और ये इसकी टाइमिंग है, टाइमिंग यहाँ से मिला सकते हैं। इसकी नई टाइमिंग चेन डालेंगे। इसमें कौन सी बाइक की आप टाइमिंग चेन डाल सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भाई पूरी आपको डिटेल मिल जाएगी। आप हमें कमेंट करें, मैसेज करें, ठीक है भाई। इसकी टाइमिंग चेन चेंज करते हैं हम। तो गाइस ये देखिए, हमने इसमें टाइमिंग चेन भाई नई डाल दी है। ये इसकी पुरानी टाइमिंग चेन है, ये देखो भाई, ठीक है। ये ख़राब हो गई बहुत ज़्यादा, देखो, ठीक है। अब इसकी टाइमिंग आप कैसे मिला सकते हो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये मैग्नेट में कट दिखाई दे रहा है आपको, और ये जो कट है चैम्बर में, देखो ये वाला, और ये मैग्नेट में जो कट है, आई होप यहाँ से दिखाई देगा। देखो ये वाला कट है और ये वाला मैग्नेट का कट है। ये तो आपकी क्रैंक होगी टॉप पे। अगर हम इस पर हेड की बात करें, जो इसकी गरारी है, ये देखो ये बिल्कुल ऊपर नीचे रहेंगे। और जो टी है ना, टी रहेगा हमारा, जो इसके कट है ना, ये रहा देखो, इसके सामने टी का निशान रहेगा। इस तरह से आप बजाज फ्रीडम सीएनजी बाइक की टाइमिंग मिला सकते हैं। और इसकी बाइक साउंड बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। पहले देखो टाइमिंग चेन कितनी लूज थी, अब देखो बिल्कुल भी ढीली नहीं है। देखो देख रहे हो, बिल्कुल ओके हो गई है बाइक, ठीक है। अब इसको फिटिंग करके इसका साउंड सुनते हैं और फिर इसका
हम क्लच खोलेंगे, क्लच प्लेट भी हमें इसमें फिटिंग करनी है। और क्लच प्लेट जो लगाएंगे हम जैपनीज़ पेपर की लगाएंगे। अगर आप भी बहुत ज़्यादा परेशान हो बजाज फ्रीडम की क्लच प्लेट से, तो भाई हम आपको बताएंगे इसमें आप कौन सा क्लच लगाएं जिससे कि बार बार ख़राब ना हो। तो गाइस फाइनली इसका हमने बाइक का क्लच खोल लिया है, ठीक है। ये क्लच का हाउजिंग है और इसकी जो क्लच है ना, क्लच की कंडीशन इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई है, बहुत ज़्यादा, गाड़ी 10 या 15 से ऊपर बिल्कुल नहीं भग रही भाई। आप ये देख सकते हो भाई, ये इसका पूरा क्लच है, ये देखो, ये इसके हाफ सेंटर है, ये देखो कितने ज़्यादा डैमेज हो गए भाई, बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं, ये ख़राब हो गए, ठीक है। ये देखो, ये इसका क्लच का सेंटर है भाई, ये भी हम इसको नया डालेंगे, ठीक है। ये भी ख़राब हो गया। ये देखिए भाई, ये इसकी क्लच प्लेट है। क्लच प्लेट कंपनी वही विक्रांता बाइक की डाल के दे रही है, क्लच प्लेट में कंपनी कोई सुधार नहीं कर रही। ये इसका लेदर है, देखो क्लच प्लेट का लेदर गायब होगा पूरा, इतनी ज़्यादा ख़राब होगी गाड़ी की क्लच प्लेट है, बहुत ज़्यादा है। जब ये गाड़ी पिकअप नहीं ले रही हमारी, ये देखो इस साइड से सही है, लेकिन ये फूक गया लेदर इनका क्लच प्लेट का, और ये गाड़ी बहुत ही कम चली हुई है, ये देखो, ठीक है। अब इसमें जो है ये क्लच प्लेट तो हम जैपनीज़ पेपर की ही डालेंगे, बजाज वाली नहीं चलेगी। और जो क्लच के हाफ सेंटर है वो बजाज वाले ही डालेंगे, ठीक है भाई। और इसको फटाफट फिटिंग करते हैं, फिर इसका पिकअप दिखाते हैं और आपको दिखाते हैं इसकी क्लच प्लेट होती कैसी है, जो हम जैपनीज़ पेपर की डालेंगे। तो भाइयों इसका जो क्लच है हमने अरेंज कर लिया है, ये देखिए बजाज के हैं हाफ सेंटर भाई, ठीक है, बिल्कुल बजाज जेन्युइन मिलेंगे आपको। और आपको यहाँ लोगो भी मिलेगा, ये देखो, ठीक है, बजाज का। ये सारा सामान बजाज का डालेंगे। और भाई ये रही हमारी क्लच प्लेट, जैपनीज़ पेपर की क्लच प्लेट है। और कंपनी क्या करती है, वो विक्रांता बाइक की क्लच प्लेट डाल के देती है, वो बिल्कुल नहीं चल पा रही इस गाड़ी में, CNG बाइक में, ठीक है। ये देखो, ये सब हम जेन्युइन डालेंगे। ये दोनों ऑफ सेंटर हमारे बजाज जेन्युइन, क्लच प्लेट होगी जैपनीज़ पेपर की। और इंजन ऑयल भी भाई, इंजन ऑयल बजाज का ही डालें, जो फ्रीडम बाइक का आता है ना, फ्रीडम के नाम से आता है। ये 10W40 1 लीटर CNG ऑयल, ये देखो लिखा हुआ साफ साफ, CNG ऑयल ही डालें भाई अपनी। ये स्पेशल ऑयल होता है भाई बजाज फ्रीडम CNG बाइक के लिए, ठीक है। नॉर्मल ऑयल डालेंगे हमारी गाड़ी हिट होएगी, क्लच प्लेट ख़राब होएगी, इंजन ख़राब होएगा, कोई फ़ायदा नहीं है। तो हमेशा CNG वाला ही इंजन ऑयल डालें। अगर आपको नहीं मिल रहा तो हमसे कॉन्टैक्ट करें, हम ऑनलाइन भिजवा देंगे इस ऑयल को। या क्लच प्लेट चाहिए, क्लच प्लेट, हाफ सेंटर, बजाज से जो भी रिलेटिव है बजाज बाइक का सामान सारा अवेलेबल है भाई हमारे पास। तो गाइस अब इसमें हम क्लच फिटिंग कर रहे हैं। और जब इसमें क्लच प्लेट लगाते हैं ना गाइस, जो 3 क्लच प्लेट है वो एक साइड लगेगी, और जो ऊपर की लास्ट 4 क्लच प्लेट है ना, चौथी वाली, वो यहाँ लगेगी। तो ये इस तरह से क्लच लगेगा, 3 यहाँ हुई, और जो ऊपर हमारी लास्ट वाली वो यहाँ लगेगी, ठीक है। और इसमें जो चूड़ी होती है 2 बार से लगेंगे पहले, उस चूड़ी को उल्टा टाइट करें भाई, उल्टी चूड़ी होती है इनमें, ठीक है। जिस तरह से खुलेगा उस साइड से टाइट होगा, ठीक है। और इसको इसमें ऑयल फिल्टर डालेंगे बजाज फ्रीडम का इंजन ऑयल डाल के। और आपको पिकअप दिखाते हैं, इसका पिकअप कितना ज़बरदस्त आ जाएगा इस बाइक में जैपनीज़ पेपर क्लच प्लेट डलने के बाद। तो गाइस फाइनली गाड़ी जो है भाई कंप्लीट हो गई है। इसमें हमने टाइमिंग चैन का काम करा है और क्लच का काम करा है। अब आपको गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाते हैं, ठीक है। ये देखो भाई, बाइक स्टार्ट हो गई है, साउंड देखो भाई, बिल्कुल ओके साउंड हो गया, ठीक है। हमने इस साइड से टाइमिंग चैन फिटिंग करी है। और इधर की बात करें तो भाई इसमें हमने क्लच प्लेटें डाली हैं, ठीक है। इसमें देखो होता क्या है, इस चीज़ का ध्यान रखो। यहाँ देखो स्पेस है ना, यहाँ स्पेस रहना चाहिए। अगर स्पेस नहीं हो रहा ना, तो समझ लो क्लच प्लेट आपकी बाइक की ख़राब हो गई है, या आप इसका क्लच की तार चेंज करवा सकते हो भाई, ठीक है। और इसमें देख लो कि कहीं से ऑयल लीक तो नहीं हो रहा। यहाँ से ऑयल फिल्टर से भी कोई क्या होता है, जब हम ऑयल फिल्टर नया डाल देते हैं ऑयल लीक करता है, ठीक है। इसका ध्यान रखें, आपकी क्लच प्लेट कभी ख़राब नहीं होगी। और एक ये इसमें प्ले भाई, थोड़ी प्ले रहनी ज़रूरी है, ठीक है। इसे ढीला कराते रह करो समय समय पे। तो अब गाड़ी हो गई है, भैया से फीडबैक लेंगे और टेस्ट ड्राइव करवाते हैं गाड़ी की, ठीक है। और पिकअप देखते हैं कितना हद तक इसमें ज़बरदस्त पिकअप आ चुका है। तो बाइक फाइनली जो है हो गई है और भैया जा रहे हैं टेस्ट ड्राइव के लिए, ठीक है। और भाई फीडबैक लेंगे। और इसका इतना ज़बरदस्त पिकअप हो गया है ना गाड़ी का, बहुत ही ज़बरदस्त। क्योंकि देखो भैया जब क्लच छोड़ेंगे ना, गाड़ी या तो बंद हो जाएगी या झटका लेगी बहुत दांत। ये देखो बंद होगी ना गाड़ी, बहुत ही अच्छा पिकअप हो गया भाई, देख रहे हो। जैपनीज़ पेपर की क्लच प्लेट डालने से ये फ़ायदा है, कस्टमर एकदम पागल हो जाता है। टेस्ट ड्राइव लेके आ गए। हेलो भैया, कैसे हो? बढ़िया, एकदम मस्त। अब गाड़ी कैसे चल रही है आपकी? पहले से बहुत अच्छी चल रही है, और एजेंसी से कई गुना बेहतर काम होता है। जो भी काम होता है वो आपके सामने होता है, और बढ़िया काम होता है। टाइमिंग चैन की साउंड
साउंड एकदम बेहतरीन हो गया, साउंड पहले से बहुत अच्छा हो गया, पिकअप हो गया ज़बरदस्त। पिकअप ज़बरदस्त है। तो ठीक है गाइस, अगर आप विजिट करना चाहते हो हमारे पास, जो हमारी वर्कशॉप है वो दिल्ली एनसीआर पुल पलातपुर में, यूट्यूब पे हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा। और हमारे पेज को फॉलो करें, यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो भाई सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।